आइए दोस्तों, मैं आज इस वीडियो में थायराइड ग्लैंड का फूलना, अन्य ग्रंथियों का कड़ी और फूली हुई से बचाने के लिए इस वीडियो में मैं होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊंगा कि ये सबसे कैसे बचा हो। तो दोस्तों, मैं डॉक्टर बीपी गुप्ता अपने होम्योटेक यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, थायराइड ग्लैंड का फूलना या अन्य ग्रंथि की कड़ी हो जाना, फूलना, जिसकी वजह से दोस्तों जो हमारे गले में स्वर यंत्र है, श्वास नली है, टॉन्सिल है, ये सब में जो सैलिस्मिक झिल्ली होती है उसमें सूखापन आ जाता है। उसके वजह से दोस्तों बार बार सूखी खांसी आती है। बार बार सूखी खांसी आने से हम परेशान और बेचैन हो जाते हैं। दोस्तों, इसमें ऐसा होता है कि बार बार सूखी खांसी आते आते ये हमारी खांसी क्रूप खांसी में बदल जाती है। जब क्रूप खांसी में बदल जाती है तो दोस्तों इसमें कुत्ते की आवाज की जैसे आवाज निकलती है। और दोस्तों, जैसे काठ को आरी से काटते हैं उसमें से जो आवाज निकलता है उस तरह की आवाज निकलती है। साय साय की आवाज निकलती है, बाजे की आवाज निकलती है। तो दोस्तों, इससे बचाने के लिए हम एस्पोंजिया टोस्टा 200 का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, एस्पोंजिया टोस्टा अगर हमारी बीमारी है, अगर नजदीक की हुई है, कुछ दिन की हुई है, तो एस्पोंजिया टोस्टा हम 30 में प्रयोग करेंगे और दिन में 4 बार इसको लेंगे। अगर हमारी बीमारी कुछ पुरानी हो गई है दोस्तों, तो हम 200 का व्यवहार करेंगे और दिन में इसको 4 बार लेंगे। दोस्तों, ये बीमारी कैसे होती है दोस्तों, ये बीमारी बढ़ती कैसे है? जैसे ठंडी चीज पी लेना, तरल पदार्थ जो ठंडा है उसको हम पी लेते हैं। जैसे गर्मी का टाइम है, फ्रिज का पानी पी लेते हैं, या अन्य ठंडा चीज पी लेते हैं, दही खा लेते हैं, केला खा लेते हैं। इसमें क्या होता है दोस्तों कि हमारी जो सैलिस्मिक झिल्ली है उसमें बलगम इकट्ठा हो जाता है। और बलगम क्या होता है कि बलगम में सूखापन आ जाता है। वह बलगम गोंद की जैसे हमारी सैलिस्मिक झिल्ली में चिपक जाती है। हम निकाल फेंकने की बहुत कोशिश करते हैं दोस्तों, लेकिन निकलता नहीं है। अगर निकलता भी है तो ढेले की सामान थोड़ा सा निकलता है, उसको जब बाहर बिकते हैं तो लगता है डगरने। तो एस्पोंजिया टोस्टा के दोस्तों ये सिस्टम है कि अगर ठंडी तरल चीज हम पीते हैं, तरल पदार्थ ठंडी पीते हैं, केला खाते हैं, दही खाते हैं, ठंडी हवा में घूमते हैं या ठंडी हवा हमको लग गई, यानी ठंडा चीज से ये हमारा जो थायराइड ग्लैंड है फूलता है, जिसकी वजह से हम स्वरभंग हो जाते हैं। हमारी आवाजें साय साय की लगती है निकलने, हमारी आवाजें आरी के जैसे काट जो चीरते हैं, आरी के जैसे आवाज होने लगती है, हम स्वरभंग हो जाते हैं। तो दोस्तों, इस चीज को बचाने के लिए, इस चीज से छुटकारा पाने के लिए हम एस्पोंजिया टोस्टा का व्यवहार करेंगे। 200 दिन में 4 बार 2-2 बूंद लेना है दोस्तों। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को
सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट जरूर करें, ताकि आपके लिए ऐसे ही वीडियो और बना सकूं जो आपके लिए लाभदायक हो। धन्यवाद। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।